अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हमारे साथ एक पेशेंट आए हुए हैं जिनका नाम खलीलुर रहमान साहब है। हम इनसे पता मालूमात करते हैं कि इनको क्या तकलीफ है, ये अपने बारे में हमें आज बताएंगे। जी सर, आपका नाम? मेरा नाम खलीलुर रहमान है सर। मेरा 2-2.5 साल पहले एक्सीडेंट हुआ था। उसमें मेरा ये सोल्जर और ये जो बुरी तरह डैमेज हुए थे। जी जी। तो मुझे डॉक्टर बार से आपका इल्म हुआ। जी सर। तो मैं आज ये हाजिर हो गया हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब ने मेरी ट्रीटमेंट की है और अब इंशाल्लाह मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने आप को। पहले आपको क्या तकलीफ थी? आपका शोल्डर? पहले शोल्डर ऊपर नहीं जाता सर। ठीक है। इससे ऊपर अब आप देखिए, ऊपर ले जाएं। आप कैसे हो? फुल स्ट्रेंथ में जा रहा है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही? नहीं हो रही सर। ठीक है, पेन भी नहीं हो रही। ठीक है। तो आप ये बताएं कि आपको ये कायरोप्रैक्टर थेरेपी ट्रीटमेंट मेथड कैसे लगा है? आपके साथ आप खुद तजर्बा आपने किया है? ये सर बहुत ही आसान है। ठीक है। और आप माशाल्लाह सर बहुत